मध्य प्रदेश में कफ सिरप से हुए कई बच्चों की मौत से पूरा प्रदेश हिल गया है और पूरे देश में इस बात को लेकर सवाल खड़े हो गए हैं कि क्या दवाइयां सही भी हैं। ताजा मामला छिंदवाड़ा का है, जहां कफ सिरप पीने से कई बच्चों की मौत हुई थी। इस दर्दनाक घटना ने न केवल परिवारों को झकझोर दिया था, बल्कि पूरे प्रदेश के दवा की गुणवत्ता पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए थे। इसके बाद ड्रग्स डिपार्टमेंट तुरंत हरकत में आया था। सबसे पहले राजधानी भोपाल में कार्रवाई की गई। शासकीय काटजू अस्पताल के पास स्थित मेडिकल स्टोर पर अधिकारियों की टीम अचानक पहुंची और छापेमारी शुरू कर दी। दुकानदार हैरान रह गए जब दवा निरीक्षकों ने अलमारियों से कफ सिरप के डिब्बे निकालकर जब्त करने शुरू किए। केवल भोपाल ही नहीं, मध्य प्रदेश के अन्य जिलों में भी ड्रग्स डिपार्टमेंट पूरी तरह से सक्रिय हो गया है। अलग अलग मेडिकल दुकानों पर कफ सिरप के सैंपल लिए गए हैं और उन्हें जांच के लिए भेजा गया है। अधिकारियों का कहना है कि हर सैंपल की बारीकी से जांच होगी ताकि यह साफ हो सके कि कहीं उनमें कोई हानिकारक तत्व तो नहीं। ड्रग्स डिपार्टमेंट ने यह भी साफ कर दिया है कि जब तक जांच पूरी नहीं होती है तब तक यह सतर्कता अभियान जारी रहेगी। इसका मतलब है कि आने वाले दिनों में और भी छापेमारियां होंगी और दवा दुकानों की गहन जांच की जाएगी। इस पूरे मामले में आम जनता के लिए भी चिंता बढ़ गई है। जिन दवाओं पर लोग आंख बंद करके भरोसा करते थे, अब वही दवाएं शक के घेरे में। कफ सिरप जैसे साधारण माने जाने वाले प्रोडक्ट से बच्चों की मौत ने सबको चौंका दिया है। अब सबकी नजर इस बात पर है कि जांच रिपोर्ट में क्या सामने आता है। क्या कफ सिरप में कोई खतरनाक केमिकल मिला है या यह लापरवाही का नतीजा है। फिलहाल सरकार और ड्रग्स डिपार्टमेंट पर दबाव बढ़ गया है कि दोषियों को सख्त से सख्त सजा दी जाए और आम जनता का भरोसा फिर से कायम किया जाए। यहाँ पर हम लोग कफ सिरप की जांच कर रहे हैं। कफ सिरप में वो जो छिंदवाड़ा जिले में जो कॉम्बिनेशन पाया गया है फिनाइल एफेड्रिन हाइड्रोक्लोराइड मेलिएट वाला जो है, वो कॉम्बिनेशन तो मेडिकल स्टोर में उपलब्ध नहीं है, वही देख रहे हैं। जी सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं कि ऐसा कोई कॉम्बिनेशन और इस तरह का ड्रग कॉम्बिनेशन मार्केट में तो अवेलेबल नहीं है, इसलिए हम लोग इसकी जांच कर रहे हैं। अभी तक कुछ मिला? कितनी? नहीं, क्योंकि वो जो कोल्ड ड्रिप सायरप है वो भोपाल में उसकी सप्लाई नहीं है और हम जो बाकी के सायरप है उसमें अभी तक ऐसा कुछ नहीं मिला। तो ये तो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं ना बच्चों को, तो हम नहीं बता सकते हैं कि ये सिर्फ 5 साल के बच्चों को देना है या नहीं देना। जिस बहुत सारे सायरप में पेडियाट्रिक यूज लिखा हुआ है, तो ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं।